कड़ी मेहनत करने के बाद चिड़िया का घर बनकर रेडी हो गया। तेज बारिश और आंधी तूफान सभी एक साथ चल रहे थे। गरीब टुनटुनी का घोंसला इधर उधर डोल रहा था। तभी अचानक गिर पड़ा। मासूम चिड़िया वहीं बैठकर रोने लगी। बरसात का मौसम शुरू हो चुका था। सर्द हवाएं काफी तेज हो गईं। टुनटुनी अपने घर को रिपेयर कर रही थी। हे प्रभु, हर साल के जैसे इस बार भी अगर तेज हवाएं हो गई तो मेरा घर गिर ही जाएगा। टुनटुनी ऐसी ऐसी बातें सोचकर घर रिपेयर कर रही थी। गोलू कबूतर और उसकी पत्नी ये दोनों बहुत गरीब थे। गोलू तो बहुत आलसी था। जी, आप तो कोई काम ही नहीं करना चाहते। लगता है कि इस बार हमारा घर नहीं बन पाएगा। बेचारी इसकी पत्नी बहुत परेशान थी। इनके पास कोई भी घर नहीं था। अरे भाई, क्यों ऐसी कह रही हो? मैं तो चाहता हूँ कि हमारा घर इस बार बन जाए। ये पक्षी अपने कामों में लगे हुए थे। बरसात अब शुरू होने वाली थी, इसीलिए धीरे धीरे शाम हो गया। अगले दिन जब सुबह हुआ तो तेज बारिश और आंधी तूफान सभी एक साथ चल रहे थे। गरीब टुनटुनी का घोंसला इधर उधर डोल रहा था। तभी अचानक गिर पड़ा। मासूम चिड़िया वहीं बैठकर रोने लगी। हे प्रभु, आपने मेरे साथ ये ठीक नहीं किए। इधर गोलू और इसकी पत्नी ये दोनों इसी बरसात में भीग रहे थे। उनके पास तो घर भी नहीं था। बाकी पक्षी अपने अपने घरों में छुप गए। टुनटुनी जंगल से सूखी लकड़ियाँ और ईंट ढोने लगी अपना घर बनाने के लिए। कुछ देर कड़ी मेहनत करने के बाद चिड़िया का घर बनकर रेडी हो गया। तेज हवाएं और बारिश खुलने के तो नाम ही नहीं ले रहे थे। गोलू और इसकी पत्नी इतनी तेज बारिश में भीगते रहे। एक छोटे से जंगल में कई सारे पक्षी रहा करते थे। पक्षियों, इस बार तो काफी तेज बारिश आने वाली है। तुम सब अपने अपने घर को रिपेयर कर लो, शायद बाढ़ भी आ जाए। गोलू कबूतर इन सभी पक्षियों को बरसात के बारे में बतला रहा था। सभी आपस में बैठकर बातें कर रहे थे। ये टुनटुनी अपने घर को बनाने में लग चुकी थी। जंगल से कुछ लकड़ियां सिर पर ला रही थी। हे भगवान, इस बार लगता है कि बारिश काफी तेज होने वाली है। इसकी बेटी अभी बहुत छोटी थी और पूरे दिन इसी घोंसले में रहा करती थी। माँ, मुझको बहुत तेज भूख लगी है, कुछ खाने को लाओ ना। हाँ बेटा, मैं अभी लाती हूँ, तुम चिंता न करो। चिड़िया फटाफट लेफ्ट साइड जंगलों में चली गई। गोलू कबूतर की बातों को मानकर ये सभी पक्षी अपने अपने घर को बनाने लगे। काफी मेहनत करके इन घरों को बना रहे थे। ये गोलू कुछ सोच रहा था। चलता हूँ मैं अपने लिए एक मिट्टी का घर बनाने, जो इस जंगल में अभी किसी पक्षी का नहीं है। और मिट्टी लाने नदी के तरफ चल पड़ा। इस टुनटुनी को एक सेव का पेड़ दिखाई दिया, जिसके ऊपर बहुत सारे सेव लगे हुए थे। चिड़िया फटाफट उसके पास गई और एक सेव को तोड़ने लगी। सेव लेकर अपने घर के तरफ चल पड़ी। गोलू कबूतर नदी की तरफ से टोकरी में मिट्टी लाने लगा। इन पक्षियों का घर अब बन ही चुका था। तब तक शाम होने लगा, अंधेरा हो गया। ओ भाई, अब क्या करें? अंधेरा तो हो गया। चलो कोई बात नहीं, चले अपने घर कल सुबह आकर बना देंगे। ये सभी एक एक करके घर चले गए।
गोलू इस अंधेरी रात में अकेले इन मिट्टियों को ला रहा था। ये छोटी चिड़िया अपनी माँ की इंतजार कर रही थी। तब तक इसकी माँ आ गई। माँ, अभी तक आप कहाँ थी? इतना लेट करके क्यों आई? अरे बेटा, क्या करूं? जंगल में फल जल्द मिल नहीं रहा था, इसीलिए तो लेट हो गई। चलो कोई बात नहीं, लो खा लो। फिर इसकी बेटी इस फल को खाने लगी। अगले दिन जब सुबह हुआ तो गोलू कबूतर टोकरी लेकर नदी की तरफ चला गया। ये सभी पक्षी इन घरों को बनाने में लग गए। टुनटुनी और इसकी माँ अभी सोए हुए थे। तभी जंगल के पेड़ हिलने लगे। आंधी आ गई। टुनटुनी का घर भी हिलने लगा। दोनों माँ बेटी उठ गई। माँ, देखो ना, हमारा घर हिलने लगा और आंधी भी आ गई। चिड़िया तो बहुत डरी हुई थी। हे ऊपर वाला, हम पर कृपा करो, इस आंधी से हमारी घर गिर जाएगी। टुनटुनी चिड़िया तो बहुत रोने लगी और आंधी भी धीरे धीरे तेज होने लगा। इन पक्षियों का घर भी हिलने लगा। सभी तो अपने अपने घरों में छुपे हुए थे और ये गोलू नदी से मिट्टी लेकर आ रहा था। तेज आंधी के कारण ये भी सही नहीं उड़ पा रहा था। हे ऊपर वाला, अब क्या करूं? इतनी तेज आंधी है कि मैं सही नहीं उड़ पा रहा हूँ। कैसे भी इस टोकरी को लेकर उड़ रहा था। तभी बारिश भी शुरू हो गई। टुनटुनी का घर हिलते हिलते ही गिर पड़ा। चिड़िया का घोंसला तो टूट गया। ये दोनों माँ बेटी इस गिरे हुए घर को देखकर रो रही थी। नीचे आई और रोने लगी। भगवान, आपने ये क्या किया? अब हम लोग इस बारिश में कहाँ जाएं? हमारा दूसरा घर भी अभी तो नहीं बना। चिड़िया दोनों रोने लगी। तेज बारिश और हवाओं से जंगल के पेड़ हिल रहे थे और साथ ही साथ इन पक्षियों के घर भी। ये दोनों माँ बेटी उसी टूटे हुए घर के सामने बैठकर रो रही थी। बेचारी बहुत रो रही थी, निराश होकर।